कुछ कमाल के इन्वेंशन जिन्हें घर पे ट्राई करने में आपको काफी मजा आएगा और लास्ट में तो कुछ खास होने वाला है, तो सोचो मिस बिल्कुल ही मत करना। बट अगर आप इस वीडियो को लाइक करते हो तो 500 की गड्डी मिल सकती है, और लाइक के साथ सब्सक्राइब करते हो तब तो आईफोन मिल सकता है। तो सोचो मैं तेरा एक आईफोन का सवाल है, क्लिक तो करना है। सबसे पहले दो इस तरीके के बैटरी को ले लेना है और दो इस तरीके का स्क्रू को लेकर के एक बैटरी के पॉजिटिव और दूसरे बैटरी के निगेटिव टर्मिनल में अच्छी तरह से ग्लू की मदद से चिपका देना है। इसके बाद एक लंबा सा वायर लेकर के बैटरी के पीछे ग्लू की मदद से अटैच कर देना है और वायर के बचे हुए साइड को दूसरे वाले बैटरी में अच्छी तरह से चिपका देना है। जिसके बाद आपके घर पे ही दो बैटरी की मदद से एक वेल्डिंग मशीन बन करके तैयार हो जाएगा।